अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, वेलकम टू डॉक्टर अशफा चैनल। कैसे आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। व्यूअर्स आज हम आपके साथ शेयर करेंगे IV टॉक्स कफ सिरप के हवाले से। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल में न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक किया करें और फ्रेंड्स में भी शेयर किया करें। बेल आइकन पर भी प्रेस किया करें ताकि हमारी हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। सो व्यूअर्स आज हम आपको बताएंगे IV टॉक्स। ये एक नई सिरप है, ये बहुत ही अच्छी सिरप है। मेरे नज़रिए से ये काफ़ी अच्छी सिरप है और ये आप दे सकते हैं तकरीबन 7 से 8 महीने वाले बच्चों को भी आप इसे इजीली यूज़ करा सकते हो। ठीक है व्यूअर्स। सो अब आपको ये बताओ कि ये सिर्फ अल्कोहल फ्री है। ठीक है व्यूअर्स, इसमें अल्कोहल मौजूद नहीं है। IV लीफ एक्सट्रैक्ट है। ठीक है व्यूअर्स, और न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट है। ठीक है व्यूअर्स, कप रिलीविंग यानी खांसी में काफ़ी आराम देता है, रिमूव म्यूकस है और एंटीट्यूसिव है। और इसे आप यूज़ कर सकते हो दिन में 2 से 3 मरतबा आप यूज़ करा सकते हो। लेकिन अगर 2 महीने से 1 साल तक बच्चे के लिए आप इसे तकरीबन आधी चम्मच से भी कम 1/4 यानी आप इसे यूज़ करा सकते हो। ठीक है व्यूअर्स, और दिन में 2 मरतबा आप इसे यूज़ करा सकते हो। बाकी जो बड़े उम्र के बच्चे हैं उसे आप 2 से 3 मरतबा यूज़ करा सकते हो। ठीक है व्यूअर्स, इसे आप बलगम वाली खांसी के लिए भी यूज़ कर सकते हो और ड्राई कप के लिए भी इसे यूज़ कर सकते हो इजीली। ये इसका भी इसमें बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट है। अगर चेस्ट पर कोई रेशा है तो उसके लिए भी आप इसका यूज़ कर सकते हो। ठीक है व्यूअर्स, ये सिरप बहुत ही अच्छी सिरप है। इसे काफ़ी आराम मिलेगा। आपके बच्चे को नाक वगैरह बंद है तो वो भी खुल जाएगा। ठीक है व्यूअर्स, इसकी जो प्राइस है वो 175 रुपीज़ इनकी प्राइस है। और अपना बहुत ख्याल रखिए व्यूअर्स। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।